और इसके नीचे हमने ये देखें, ये लोहे की चादर लगवाई है। ये नीचे जो हमने ये लगाए हैं, ये टीआर लगाए हैं, टांगे इसकी टीआर की हैं। ये 10 बाई 4 का हमने बनाया है, 10 बाई 4 का। इस तरह से थोड़ी हमें मेहनत जो है वो कम करनी पड़ती है। कभी काम पे जाने के टाइम थोड़ा लेट हो गए हैं, टाइम नहीं है, तो दाना वगैरह पानी वगैरह डाल के तो हम लोग चले गए हैं शाम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, ये देखिए, ये इसका दरवाज़ा लगा दिया हमने, यहाँ से अंदर बाहर जा सकते हैं। और उसके बाद ये पैलेट हमने लगाए हैं। यहाँ से सारा कचरा वगैरह नीचे गिर जाता है। बैक साइड पे ये हमने शीट लगा दी है फाइबर की। इस साइड से ये सारा हमने ओपन छोड़ दिया है। इसी तरह ये दरवाजे वाली साइड भी ओपन है, फिर ये फ्रंट साइड भी ओपन है। और इसके नीचे हमने ये देखें, ये लोहे की चादर लगवाई है। ये आगे से आके ये हमने इसको एलकी डलवा दी थी, जहाँ से कटवाई है वहीं से। और उस साइड पे भी हमने एलकी लगवा दी थी, बाकी जो पीस बचा था साथ में वेल्डिंग कर दी है। और ये हमसे मिस्टेक हुई है कि इस साइड पे हमने एलकी नहीं लगवाई। इधर से कचरा थोड़ा बहुत बाहर की तरफ गिर जाता है, वो देखे वो नीचे जैसे गिरा हुआ है, इस तरह से वो नीचे उस तरफ की तरफ साइड पे गिर जाता है, फिर वो पानी वगैरह मार के वो निकल आता है। ये नीचे जो हमने ये लगाए हैं, ये टीआर लगाए हैं, टांगे इसकी टीआर की हैं। 6 टांगे हमने लगाई हैं 10 फीट में, 10 फीट लंबा है ये। और ये जो ऊपर हमने ये फ्रेम लगाया है, जहाँ पे इसका फर्श आना था, फ्लोर आना था, फ्लोर के लिए भी हमने टीआर यूज़ किया है। ये जहाँ पे लकड़ी लगी है वहाँ से मैं आपको ज़्यादा अच्छे से दिखा सकता हूँ। ये तकरीबन 2 बाई 2 की ये शीट होती है। ये देखिए, सेंटर में भी हमने एक टीआर लगाया है, एक उस तरफ है। 3 पीस टीआर के लगे हैं। और ये खुरली के लिए बनाया है। खुरली तकरीबन 3.5 फीट की होती है। बाकी छोटी ड्रमी वगैरह काट के हम लोग इसमें पानी के लिए भी लगा सकते हैं। ये देखें, ये हमारा 10 फीट है। 10 फीट में हमने 2 खुरलियों का इंतज़ाम किया है, एक ये भी है, यहाँ से हम इसको खोल के नीचे भी कर लेते हैं। अभी तो माशाल्लाह से 2 जानवर है, तो हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर वो साइड से बांध दिया हुआ है हमने, वो साइड से बांध दिया हुआ है, तो ये एक ही खुरली 2 के लिए काफ़ी है। अब ये वाले फ्लोर से, इस फ्लोर से जो ऊपर हमने छत डाली है, वो छत हमने डाली है 7 फीट ऊंचाई पे। 7 फीट ऊंचाई हमने इसलिए रखी है कि धूप जो है ना वो नीचे उसकी गर्मी कम आए। ये देखिए, सारा आगे से ओपन है। ये 10 बाई 4 का हमने बनाया है, 10 बाई 4 का, 10 बाई 4 का ये हमने बनाया है। और छत इसकी हमने डाली है 10 बाई 7 की। 6.5 तक ये फ्रेम है और 7 फीट ऊपर फाइबर लगी है। फाइबर 6 इंच बढ़ा के लगा दी है कि नीचे पानी ना आए। ये साइड तो हमारी ठीक हो गई। ये साइडों से हमने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है, इस साइडों से भी हम
2-3 फीट 4 फीट आगे बढ़ा के ऊपर फाइबर लगा लेते तो इस साइड से भी बारिश ना आती। ये देखें, ये हमने एक जैसी ही रख दी है, ये थोड़ी सी हमारी मिस्टेक है। बाकी ये देखें, इसको साइडों पे हमने फिक्स कर दिया, ये पीस लगा के इधर से इस तरफ कर दिया है। और इसके साथ देखें, ये साइड पे भी हमने दीवार के साथ वेल्डिंग करवा के और इसको इस तरह से मजबूती कर दी है। बैक साइड पे भी देख सकते हैं। और ये देखें, इस साइड से भी हमने ये बोल्ट लगाया है, साथ में ये वेल्डिंग करवा दी है इसके, और ये पीस लगवा के ये साइड पे पीस लगवा दिया। ये देखे कचरा नीचे गिर रहा है इनका। तो ये हमारा इस तरह से बना। ये खुरली हमारी फोल्ड भी हो जाती है। ये प्लास्टिक वाली खुरली हम बीच में से निकाल लेते हैं, इस तरह से ये उठा के बाहर निकल आती है। ये देखें, ये देखें, इस तरह से ये निकाल लेते हैं हम। फिर यहाँ पे भी ये लगी हुई है, इधर हम इसको फिक्स कर देते हैं। ये अभी चारा डाला हुआ है इनको, ये चारा वगैरह खा रहे हैं अपना। इस तरह से थोड़ी हमें मेहनत जो है वो कम करनी पड़ती है। कभी काम पे जाने के टाइम थोड़ा लेट हो गए हैं, टाइम नहीं है, तो दाना वगैरह पानी वगैरह डाल के तो हम लोग चले गए हैं। शाम को आके भी सफाई कर ली, अगले दिन भी कर लेते हैं। ये है कि जानवर आपके गंदगी में नहीं बैठते, ये ऊपर से सारा साफ़ होता है।